Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. आज हमारे पास एक ओमनी गाड़ी आया हुआ है जो कि स्टार्ट नहीं हो रहा है। देख सकते हैं गाड़ी क्रैंक हो रहा है बट स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो हम बताएंगे स्टेप बाय स्टेप कि क्या दिक्कत है इसके अंदर, गाड़ी के अंदर क्यों आखिर स्टार्ट नहीं हो रहा है। चलिए, सेल्फ ले रहा है बट स्टार्ट नहीं हो रहा है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये है ओमनी और गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो सबसे पहले गाड़ी नहीं स्टार्ट होता है तो सबसे पहले हमें जाना है मीटर की ओर। मीटर जाने के बाद हमें चाबी ऑन करना है और देखना है कि चेक लाइट आ रहा है या नहीं आ रहा है, दूसरा सब लाइट आ रहा है या नहीं आ रहा है। ये बहुत सारी पुरानी गाड़ी है, लगभग 2004 का मॉडल है, 4-5 का मॉडल है। ठीक है, तो इसमें देख सकते हैं इसमें चेक लाइट भी आ रहा है। और हम सेल्फ खोलेंगे और देखेंगे स्टार्ट हो रहा है नहीं हो रहा है। और देखें स्टार्ट हुआ, गाड़ी हमारा बंद हो गया। यही होता है कि गाड़ी स्टार्ट होता है थोड़ा देर और कभी कभी स्टार्ट भी नहीं हो पाता, हल्का भी स्टार्ट नहीं होता है और सेल्फ पूरा लेता है बट बिल्कुल स्टार्ट नहीं होता है। तो चलिए फिर क्या दिक्कत है वो चीज़ हम देखेंगे। सबसे पहले हम चेक करेंगे फ्यूल कि फ्यूल प्रॉपर आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो हम फ्यूल चेक करेंगे और एक ढक्कन को पहले खोलते हैं। सबसे पहले चेक करेंगे फ्यूल की फ्यूल है या नहीं है। गाड़ी को कितना भी सेल्फ मार लिए वही हाल है, बंद हो गया। ठीक है, तो सबसे पहले चेक करेंगे फ्यूल आ रहा है या नहीं आ रहा है। कस्टमर तो बोला इसमें तेल हमने पेट्रोल डाला हुआ है। आप देखते हैं वीडियो में कि ये भी चेक करते हैं कि लाइव टेस्ट करेंगे इसका कि फ्यूल आ रहा है या नहीं आ रहा है। उससे पहले क्या करते हैं, पेट्रोल लेते हैं और पेट्रोल थोड़ा सा लिया मैंने और उसको एक इंजेक्शन में डाल लेता हूँ। ठीक है, और बिल्कुल यहाँ पे सुई देना है एयर फिल्टर के बगल में। यहाँ देख सकते हैं यहाँ पे मैंने होल मार लिया है एयर फिल्टर के बगल में। और अब हम थोड़ा सा पेट्रोल के इंजेक्ट करेंगे और स्टार्ट करेंगे और थोड़ा थोड़ा जैसे पेट्रोल प्रेस करेंगे। देखते हैं गाड़ी कंटिन्यू रहता है या नहीं रहता है। अगर रहता है तो इसका मीन्स क्या है, फ्यूल का प्रॉब्लम है पेट्रोल का। अगर नहीं रहता है तो फिर अब इसको स्टार्ट करेंगे और इधर थोड़ा हल्का हल्का दबाना भाई, थोड़ा थोड़ा ले सेल्फ मारते हैं और हल्का हल्का इधर से जो है फिर भी नहीं है, मतलब दैट्स मीन पेट्रोल का फ्यूल का प्रॉब्लम नहीं है ना। तो ये फ्यूल का प्रॉब्लम नहीं है। इधर से फ्यूल डाल रहे हैं तो भी हमारा गाड़ी कंटिन्यू नहीं रह रहा है। इसका मतलब है कि फ्यूल आता रहेगा। फिर भी हम एक बार फ्यूल को चेक कर लेते हैं। ठीक है, और देख सकते हैं ये जो हमारा फ्यूल आ रहा है प्रॉपर। ठीक है, और बंद करेंगे और सेल्फ मार के देखेंगे फ्यूल भी आ रहा है। अब कर देंगे इसका क्लोज। और फ्यूल को चेक करने के लिए जो इंजेक्टर का जो ये रेल रहता है उसी में कनेक्ट रहता है बिल्कुल। ठीक देख सकते हैं ये बिल्कुल उसी में कनेक्ट रहता है। ठीक है, ये वाला जो पाइप है अब इसको फिर से यहाँ कनेक्ट कर देंगे। ठीक है, नेक्स्ट हम चेक करेंगे स्पार्क प्लग का करंट। और देख सकते हैं स्पार्क प्लग इसको हमने कॉइल में लगा लिया और सेल्फ मार रहे हैं तो हमारा जो गाड़ी करंट आ रहा है। और मैंने प्लग को खोल लिया, देख सकते हैं प्लग भी परफेक्ट है, प्लग में कोई दिक्कत नहीं है। अब हम इग्निशन कॉइल का हाई करंट चेक करेंगे कि करंट दे रहा है या नहीं दे रहा है। तो जो अपना मेन कॉइल होता है जो करंट हाई करंट को डेवलप करता है उसको हम चेक करेंगे और प्लास के द्वारा वायर को पकड़ेंगे और उसमें करंट हमें चेक करना है सेल्फ मार के। ठीक, के बाद हम इंजेक्टर में करंट चेक करेंगे। एक में मेन आता है और एक में पल्स। 1 बाय 1 टेस्ट करते हैं। अभी एक में चेक करेंगे, देख सकते हैं, और इसमें मेन आएगा। तो एक वायर में मेन आ रहा है और दूसरे में आएगा ECM से आता है जो ग्राउंड आता है। ठीक है, और ये जो हमारा मेन आ रहा है वो कलर है, देख सकते हैं ये वाली कलर में जो मेन आ रहा है। तो हमारा देख सकते हैं एक में मेन आ रहा है और दूसरे में ECM से आएगा। सब में चेक करना मेन आ रहा है क्या, टोटल 1 बाय 1 चेक कर। हाँ, उसमें भी चेक कर। चाबी ऑन करने पे मेन आ रहा है, इसका मतलब ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब इंजेक्टर का ECM को टेस्ट करेंगे कि आ रहा है या नहीं आ रहा है। जो पल्स करंट आता है ECM से वो चेक करते हैं। तो इसमें एक बल्ब लगाएंगे और हम सेल्फ को मारेंगे और देखेंगे कि हमारा जो है बल्ब जल रहा है या नहीं जल रहा है। बल्ब जलना चाहिए। ठीक है,
इसका है क्या, जो हमारा इंजेक्टर में करंट आ रहा है, ठीक है, और अब इंजेक्टर में भी करंट आ रहा है। नेक्स्ट हम चेक करेंगे टाइमिंग हमारा बराबर है या नहीं है, टाइमिंग और अब टाइमिंग कवर निकालेंगे और टाइमिंग बेल्ट भी चेक कर लेंगे। टाइमिंग बेल्ट जो है टूटा हुआ नहीं है, ऐसे आपको टाइमिंग बेल्ट पता लग जाता है। अगर डिस्ट्रीब्यूटर कैप का खोलते हैं इसको और अगर रोटर घूम रहा है तो इसका मतलब है टाइमिंग बेल्ट ठीक है। फिर भी कभी कभी कैसा होता है, कभी एक आधा दाता टूट गया तो रोटर तो घूमेगा बट स्टार्टिंग होगा प्रॉब्लम, और गाड़ी जो मारेगा यानी आवाज़ मारेगा, जो जैसा मिसिंग का फट फट करके आवाज़ मारता है, ठीक है। तो बेल्ट मैंने चेक किया, टाइमिंग भी चेक किया, बराबर प्रॉपर है टाइमिंग, ठीक है। अब हम करेंगे इंजेक्टर को खोलते हैं और नेक्स्ट स्टेप हमारा इंजेक्टर खुल रहा है। इंजेक्टर को करेंगे साफ़, और इंजेक्टर खोल चुके हैं, देख सकते हैं इंजेक्टर का हालत क्या है। ये पूरा जो है यानी ऐसा लग रहा है ब्लॉकेज है, फिर भी इसको हम एक बार साफ़ कर लेते हैं पूरा कम्प्लीटली, ठीक है। कंप्लीट साफ़ करके लगाएंगे। और इंजेक्टर को देख सकते हैं साफ़ कर लिया, अभी कितना चकाचक हो गया देख सकते हैं, पूरा मैंने साफ़ करके ले लिया है, ठीक है। और अब इंजेक्टर को मैंने कर लिया साफ़, अब इसको करेंगे फिटिंग फिर, ठीक है। आपको जो है इंजेक्टर साफ़ करने का प्रोसेस किसी में यूट्यूब में किसी कहीं पे मिल जाएगा, कैसा साफ़ करते हैं, ठीक है। लंबा वीडियो होने की वजह से मैंने इसको नहीं बना पाया साफ़ करने का। साफ़ कर लिया इसको हमने, अब इसको करेंगे। अब इसको मैंने साफ़ कर लिया, अब इससे बाहर ही हम चेक कर लेंगे। और याद रहे इसको प्रॉपर होल्ड करना है, ज़रा बराबर भी पेट्रोल लीक होगा तो करंट लगेगा और फायर होने का चांसेस है, आग लगने का चांसेस है, ठीक है। तो बी केयरफुल। मारे ठीक है, कर रहा है आयल का मनीष बढ़िया छोड़ के निकल गया, हाथ मार दल कब चल गया, लगा ना इंजेक्टर करिए, लगा तो लगवा दी। आ रहे हैं मैंने फ्यूल चेक कर लिया, इंजेक्टर चेक कर लिया, स्पार्क प्लग का करंट चेक कर लिया, अब सारी चीज़ मैंने चेक करने, इंजन कंप्रेशन चेक कर लिया। अब लास्ट ऑप्शन बचा मेरा ECM, जो कि ECM चेक कर रहे हैं और खोलेंगे ECM को, ठीक है। और इसके अंदर लगता है पानी चल गया है, तो इसको खोलेंगे और पहले चेक करते हैं। और ECM से देख सकते हैं पानी आ रहा है पूरा कंप्यूटर से। और ECM खोलने के बाद देख सकते हैं ECM का हालत कैसा हो गया, पूरा रस्टेड हो गया है, ठीक है। और रस्ट होने की वजह से लगता है प्रॉब्लम है। और इसको मैंने पूरा तरह से साफ़ कर लिया है और इसको अब करेंगे फिट और फिर देखेंगे स्टार्ट हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो ये वाला पॉइंट देख सकते हैं, यहाँ भी एक तो रहता है वो निकल चुका है, इसमें SDM रहता है, वो SDM निकल चुका है, ठीक है। ये क्या बोलते हैं, हाँ वही निकल चुका है। तो ये देख सकते हैं पूरा तरह से अभी इसको साफ़ कर लिया और फिर हम इसको फिटिंग करेंगे और देखेंगे कि क्या होता है, गाड़ी स्टार्ट होता है नहीं होता है। हमने सारे चीज़ चेक कर लिया, टाइमिंग जितना था टोटल मैंने चेक कर लिया। अब देखते हैं, और मैंने फिटिंग कर लिया, और करेंगे सेल्फ मारेंगे और देख सकते हैं गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा है, ठीक है। तो हमें ये इसमें दिक्कत था, ठीक है। तो अभी हम इसको चेंज करेंगे और मैंने सेकंड हैंड मंगाया है, वो ये वाला मंगाया है कवाड़ी से, जिसका डेट वगैरह सब दिया हुआ है। अब इसको करेंगे फिट और देखेंगे। और इससे स्टार्ट नहीं हुआ तो अभी हम जो है इसको लगाएंगे, ठीक है। और इसको निकाल देते हैं, और मैंने पुराना लगा दिया और अब हम करेंगे स्टार्ट। मैंने सेकंड हैंड ECM को चेंज किया और फिर करते हैं स्टार्ट।
स्टार्ट करने का कोशिश किया, उसमें आपने देखा कि उसमें जो है फ्यूल भी आ रहा था और वो भी प्रेशर से, स्पार्क प्लग भी ओके था, हवा भी ठीक था, इंजन का कंप्रेशन भी ठीक था और टाइमिंग भी ठीक था, यानी गाड़ी का सभी चीज़ ठीक था। तो आखिर क्या प्रॉब्लम था, ठीक है। तो उसमें प्रॉब्लम था कि जो टाइमिंग जो यानी जो करंट देना था वो जो फायरिंग के साथ नहीं दे रहा था, और शॉर्ट हो गया रहेगा ईसीएम वगैरह, या उसमें जो लगा हुआ था उसमें जो उड़ गया था एसडीएम, उसकी वजह से प्रॉब्लम आया रहेगा, या तो वो जो किसी कारण वजह से जो है वो हमारा फायरिंग नहीं दे पा रहा था। जब आपने देखा कि जब इंजेक्टर हमने चेक किया तो इंजेक्टर के अंदर जो फ्यूल दे रहा था वो फ्यूल टाइमिंग के साथ नहीं देता, एक ही बार फ्यूल दे रहा था, ठीक है। जिसके वजह से हमारा जो है वो गाड़ी प्रॉपर स्टार्ट नहीं हो पाती थी, और कभी स्टार्ट भी नहीं होता था, और जब स्टार्ट होता था तो गाड़ी बिल्कुल हल्का सा स्टार्ट होने के बाद वो बंद हो जाती थी। तो गाड़ी में यही दिक्कत था, सारे चीज़ सही होने के बाद भी प्रॉब्लम था। गाड़ी में फ्यूल था, वो फ्यूल भी ओके, कंप्रेशन भी वो भी ओके, करंट स्पार्क करंट वो भी ओके, टाइमिंग वो भी ओके, सारा चीज ओके था, फ्यूल भी, कंप्रेशन भी, करंट भी, टाइमिंग भी। तो दिक्कत क्या था, दिक्कत ये था कि उसमें जो है टाइमिंग के साथ जो है फायरिंग नहीं दे पाता था, टाइमिंग के साथ फायरिंग नहीं हो पाता था। इसी का यही कारण था कि जो हमारा ओमनी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो पा रहा था, ठीक है। और जैसा मैंने चेक किया वैसा ही अगर स्टेप बाय स्टेप चेक करेंगे तो जाहिर बात है कुछ न कुछ फॉल्ट निकल जाएगा। और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर